डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। माय नेम इज़ मोहम्मद असगर, दिस इज़ माय फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट। फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट। बेटा एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है, आप हमें ये बता दें कि इनपुट डिवाइसेस क्या होती हैं, या फिर आप वर्ड पढ़ रहे हैं, वर्ड से मेरे ख्याल में आपने स्टार्ट किया, बेसिक नहीं पढ़ी। आप मुझे ये बता दें कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में बनी हुई फ़ाइल को क्या कहा जाता है? डॉक्यूमेंट्स कहा जाता है। शाबाश, ठीक है बेटा, आप स्टार्ट करें टाइप करना। गुड जी। यस, नॉर्मल पर आ जाएं बेटा आप, एक और अपॉर्चुनिटी है अब फ़िलहाल बच्चों के लिए। आप चाहें तो नॉर्मल पर भी टाइप कर सकते हैं, पहला टाइपिंग का टेस्ट। यस जी, शाबाश। गुड। यस जी, शाबाश शाबाश। अली असगर, ये स्कोर बना है 58। यस, शाबाश, 58 स्कोर आपका बना है। इस हिसाब से आपके मुकम्मल नंबर बनते हैं। शाबाश बेटा, आपने मेहनत की है, वेरी गुड। आपको 25/25 नंबर दिए जा रहे हैं।